मैं हूँ थारा ओपी, आज पहना हुआ पाकिस्तानियों को टोपी। बाप को भेज। अरे बाप ही तो हूँ तेरा। मेरी कंपनी इंडिया की, इसलिए इंडिया वाले लाइक सब्सक्राइब एंड फॉलो करो और दिखा दो अपनी पावर। और मेरी कंपनी पाकिस्तान की, और पाकिस्तान वाले भी लाइक और सब्सक्राइब करके दिखा दो अपनी पावर। मेरा इंजन 2184 सीसी का होता है जो 130 बीएच पावर देता है, और तेरा, लेकिन भाई मेरा इंजन तो तेरे से कमजोर है जो 1500 सीसी का होता है और 130 बीएच की पावर देता है। मैं 4x4 किंग महिंद्रा थार हूँ भाई, मैं तो 2x2 में आता हूँ। तो दोस्तों इन दोनों में कौन है आपका फेवरेट, सब्सक्राइब करके कैमरा बॉक्स में